अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में सर्दी खांसी जुकाम का छोटा सा घरेलू नुस्खा लेकर के आए हैं। बहुत ही आसानी से आपका ख़त्म हो जाएगा, जड़ से ख़त्म हो जाएगा। और कैसे होगा चलिए दिखाते हैं। यहाँ पर हम 3 नींबू लिए हैं। 3 नींबू का यहाँ पर इस्तेमाल नहीं करेंगे, एक ही नींबू का इस्तेमाल करेंगे। आप लोग तो सोचते होंगे नींबू तो ठंडा चीज़ है, नींबू कैसे ठीक होगा, ये तो खांसी ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन खांसी बढ़ेगा नहीं। 3 चम्मच खाते खाते आपका खांसी छूमंतर हो जाएगा, गायब हो जाएगा। इतना ही जल्दी ये वाला काम करता है। अब यहाँ पर हम नींबू को 2 टुकड़े में हम कट लगाएंगे। देखिए इस तरह करके 2 भाग करेंगे और इसका जो बीज है उसको हम निकाल लेंगे। बीज जैसे नहीं रहना चाहिए। खांसी का मौसम आ रहा है, सर्दी खांसी बहुत ही ज़्यादा परेशान करता है। जब सर्दी खांसी जुकाम होता है तो गले में जलन जैसा होता है, छाती में बलगम जमा हुआ रहता है, चाहे गले में खराश रहता है, तो बहुत ही दिक्कत होता है। तो ये वाला घरेलू नुस्खा एक बार आजमा करके देखिएगा मेरे दोस्तों। बहुत ही आसानी से आपका ख़त्म हो जाएगा, जड़ से ख़त्म हो जाएगा। यहाँ जाते जाते परेशान हो गए हैं तो ये वाला एक बार नुस्खा आजमा करके देखिएगा, फिर आप कमेंट करके बताइएगा मेरे दोस्तों। ये आजमाया हुआ ट्रिक है मेरा। बहुत ही ज़्यादा खांसी हो गया था तो ये वाला नुस्खा हम बना करके खाएं तो बहुत ही अच्छा हमको रिजल्ट मिला। तो सोचे हम एक छोटा सा वीडियो बना करके हम आप लोग के पास शेयर करेंगे। अब यहाँ पर हम 30 से 40 यहाँ पर हम गोल मिर्च काली मिर्च लिए हैं। अब यहाँ पर काली मिर्च लेने के बाद यहाँ पर हम उतना ही यहाँ पर हम लेंगे अजवाइन और काली मिर्च बहुत ही काम करता है खांसी में, शरीर को गर्माहट देता है ये सब, और गले को जो खराश रहता है वो दूर कर देता है, और जितना भी आपका बलगम रहता है सब निकाल देता है। गम जमा हुआ रहता है और आवाज़ घर घर करता है, तो ये बहुत ही आसानी से आपका दूर हो जाएगा। 1 से 2 चम्मच खाते खाते आपका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर हम दोनों को अच्छी तरह से महीन पाउडर बना लेंगे। यहाँ पर पाउडर जैसा बनाना है, दरदरा सा कूटना नहीं है। पाउडर जैसा बनेगा तभी आपका अच्छा काम करेगा, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब यहाँ पर दोनों को मिला करके अच्छी तरह से यहाँ पर हम पाउडर जैसा बना करके हम तैयार कर लेंगे। और आगे हम इसमें क्या क्या चीज़ डालेंगे और कैसे इसको हम तैयार करेंगे सब हम आगे दिखाएंगे आप लोगों को। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा मेरे दोस्तों, तब जाके आप लोग को पता चलेगा ये घरेलू नुस्खा कैसे बन करके तैयार होगा। अब यहाँ पर देखिए एकदम पाउडर जैसा बना करके हम तैयार कर लिए हैं। आपका सर्दी जुकाम खांसी होगा तो ये वाला एक बार आजमा करके देखिएगा मेरे दोस्तों, फिर आप कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगेगा तभी एक लाइक कीजिएगा, और नहीं लगेगा तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। एक छोटा कटोरा में इनको निकाल लेंगे, और निकालने के बाद अच्छी तरह से यहाँ पर हम सब साफ करके खलबट्टा को कटोरा में हम डाल देंगे। ये बहुत ही पावरफुल बन करके तैयार हो जाएगा और आपका 1 पैसा खर्च भी नहीं होगा। जो घर का सामान है उसी से ही ये वाला बना करके तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम काला नमक लेंगे आधा चम्मच, यहाँ पर बराबर देना है। अजवाइन भी हम आधा चम्मच लिए थे, काली मिर्च भी हम आधा चम्मच लिए थे, और काला नमक भी आधा चम्मच लिए हैं। सब बराबर दीजिएगा तभी आपका पावरफुल बन करके तैयार हो जाएगा ये वाला, और बहुत ही जल्दी आपका काम करेगा। कितना आपका पुराना से पुराना खांसी रहेगा, बलगम रहेगा, जलन रहेगा, सीना में खराश रहेगा, सब दूर हो जाएगा। और डॉक्टर के यहाँ जाने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। बहुत ही आसानी से ये वाला जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अब यहाँ पर हम साइड में हम कर लेंगे। उसके बाद इनको कैसे हम इस्तेमाल करेंगे, किस तरह करेंगे वो हम दिखाएंगे आगे। सब हम स्टेप बाय स्टेप हम दिखाएंगे। अब यहाँ पर हम एक कांटा चम्मच लेंगे और इस तरह करके नींबू को इस तरह करके होल करना है। इस तरह करके होल कीजिएगा तो ये बहुत ही अच्छा अंदर तक इसका जो रेमेडी है सब जाएगा। अब यहाँ पर हम कांटा चम्मच में अच्छी तरह से यहाँ पर हम नींबू के अंदर होल करेंगे। हल्के हाथ से ही करना है, ज़्यादा दबा के नहीं करना है। ऐसा नहीं दबाइएगा से इधर से उधर हो जाएगा, नींबू छेद हो जाएगा। फिर छेद हो जाएगा तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगा, इसीलिए हल्के हल्के हाथों से ही होल करना है। अब यहाँ पर जो हम रेमेडी बना करके रखे इनको यहाँ पर हम डालेंगे, और डालने के बाद अच्छी तरह से यहाँ पर हम दबाएंगे। जितना हमको ज़रूरत है उतना ही यहाँ पर हम बनाए हैं, और कूट के ही डालना है। पाउडर जो मार्केट में मिलता है उनको नहीं डालिएगा, पैकेट में जो मिलता है वो बहुत ही मिलावटी रहता है। तो पाउडर बना करके ही डालिएगा तो बहुत ही पावरफुल बन करके तैयार हो जाएगा। जब भी आपका सर्दी जुकाम खांसी होगा तो इस तरह बनाइएगा, एकदम तुरंत कूटिएगा, तुरंत बना करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
तब जाके आपका अच्छा काम करेगा। और जो मार्केट में मिलता है पाउडर उनको नहीं दीजिएगा, पाउडर में उतना काम नहीं करता है, वो अच्छा क्वालिटी नहीं रहता है। अब यहाँ पर हम जितना भी लिए थे, यहाँ पर हम कांटा चम्मच में इस तरह करके हल्के हल्के हाथों से घुसाएंगे, अंदर तक घुसेगा। जितना अंदर तक घुसेगा उतना ही पावरफुल बन करके तैयार हो जाएगा ये वाला नुस्खा। इससे पुरानी खांसी अगर है वो भी एकदम दूर हो जाएगा। 2 चम्मच खाते खाते आपका जड़ से ख़त्म हो जाएगा ये वाला रेमेडी। एक बार बना करके और खा करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरे दोस्तों, और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये सभी का ज़रूरत है, सबका घर में होता है खांसी जुकाम सर्दी, तो सबका ज़रूरत है। अब यहाँ पर हम एक झारा लेंगे और झारा के ऊपर इस तरह करके हम रख देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम गैस चालू करेंगे और गैस चालू करने के बाद झारा को ऊपर में रख देंगे। कभी तेज़ कीजिएगा, कभी स्लो कीजिएगा, एक ही डायरेक्शन में नहीं पकाना है नींबू को। कभी गैस को थोड़ा तेज़ कीजिएगा, कभी स्लो कीजिएगा, और अपने आप अच्छी तरह से नींबू एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। और जितना भी यहाँ पर हम रेमेडी डाले हैं नींबू का पानी में मिल जाएगा और एकदम पावरफुल बन करके तैयार हो जाएगा। देखिए यहाँ पर किस तरह खोल रहा है। जैसे यहाँ पर नींबू अच्छी तरह से खोलेगा तभी आपका अच्छा काम करेगा, और नहीं तो उतना काम नहीं करेगा। अच्छी तरह से यहाँ पर नींबू को एकदम सॉफ्ट करना है। आँच को स्लो कीजिएगा, कभी तेज़ कीजिएगा, तब जाके आपका अच्छी तरह से ये वाला रेमेडी बन करके तैयार हो जाएगा। और देखिए किस तरह खोल रहा है, खोलना चाहिए तब जाके आपका पावरफुल बन करके तैयार होगा ये वाला घरेलू नुस्खा। देखिए नींबू एकदम सॉफ्ट होने लगा है, और थोड़ा सा हम रखेंगे, कभी तेज़ करेंगे कभी स्लो करेंगे। एक ही डायरेक्शन में नहीं रखना है, एक ही डायरेक्शन में रखने से नींबू जल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम नीचे उतार दिए हैं। अब यहाँ पर गर्मा गर्म किस तरह इस्तेमाल करेंगे वो हम दिखाएंगे आगे। अब यहाँ पर हम एक कटोरा में नींबू को रख दिए हैं। अब फिर यहाँ पर हम एक दूसरा कटोरा लिए हैं, यहाँ पर हम शुद्ध मधु लिए हैं। आप चाहे तो डाबर वाला भी ले सकते हैं। जैसे मधु का क्वालिटी अच्छा रहना चाहिए, तब जाके एकदम पावरफुल बन करके तैयार हो जाएगा। बहुत ही पावरफुल बनेगा, मधु ही बहुत ही कारगर होता है। अब यहाँ पर हम 1 चम्मच मधु लिए हैं। आप चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन सब यहाँ पर हम बराबर हम डालेंगे। अब यहाँ पर हम जो रेमेडी को बनाए हैं उनको यहाँ पर हम डालेंगे। ये मिश्रण को यहाँ पर डालने के बाद गर्मा गर्म इनको डालने के बाद अच्छी तरह से मिलाना है। जितना भी इसमें मसाला था सब यहाँ पर हम डाल दिए हैं मधु में, और इस तरह करके मिश्रण को तैयार करना है। और 1 चम्मच यहाँ पर भर करके बन के तैयार हो गया है। घरेलू नुस्खा बन करके तैयार हो गया है। कितना आपका पुराना से पुराना खांसी रहेगा, जुकाम रहेगा, सर्दी रहेगा, सब तुरंत ख़त्म हो जाएगा, गायब हो जाएगा। रात को खाने के बाद ये वाला ले करके सो जाइएगा, तो आपका जितना भी बलगम वगैरह रहेगा छाती में जमा, वो आपका 1 से 2 चम्मच खाते खाते ही पता चल जाएगा। तभी ये वाला रेमेडी आप लोग को अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।